हेलो मिस्टर दया शंकर जी, प्लीज पिकअप द कॉल। आप कहां पर हैं? आपका फोन की घंटी बहुत ही देर से बज रहा है। कृपया आप जहां कहीं भी हो, जल्द से जल्द फोन उठाइए और उनसे बात कर लीजिए। मिस्टर दया शंकर जी, प्लीज पिकअप द कॉल। किसी को अर्जेंट बात करना है आपसे। आप जल्द से जल्द फोन उठाइए वरना आपका फोन कट जाएगा। मिस्टर दया शंकर जी, प्लीज पिकअप द कॉल।